अनबॉक्स करने से पहले आई वुड लाइक टू टेल दैट दिस लिटिल थिंग इज़ वेरी इंपॉर्टेंट इन बाइकिंग, बट मैक्सिमम लोग इसको इग्नोर करते हैं। So hey guys, welcome back to the channel. Today is 22nd of February, yes 2021 और अभी बज रहे हैं शाम के 6। आज हमारे पास एक पैकेज है जिसको हम लोग अनबॉक्स करेंगे। इसे आपको टाइटल से मालूम चल ही गया होगा, बट स्टिल लेट्स शो यू द प्रोडक्ट। ऑलराइट, सो इसके अंदर है ये ईयरप्लग्स हैं ये, एंड ये किस काम आता है वो भी हम आपको थोड़ी देर में बताएंगे, बट लेट्स क्विकली अनबॉक्स दिस फर्स्ट। एंड अनबॉक्स करने से पहले आई वुड लाइक टू टेल दैट दिस लिटिल थिंग इज़ वेरी इंपॉर्टेंट इन बाइकिंग, बट मैक्सिमम लोग इसको इग्नोर करते हैं। तो इसको पहले अनबॉक्स करते हैं एंड इसके फीचर्स बताते हैं आपको, एंड इसके क्या यूजेज हैं वो भी बताते हैं, क्यों ये इम्पोर्टेंट वो भी बताते हैं आपको। ऑलराइट, सो ये एक छोटा सा कैरिंग केस है इसके लिए, काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है। एज यू कैन सी द नंबर 1 ईयर प्लग, दीज आर द ईयर प्लग्स, काफ़ी कॉम्पैक्ट साइज़ के हैं ये। सो बेसिकली इसको आपको कानों में अपने इंसर्ट करना है अंदर, एंड ये हेल्प करता है आपको विंड नॉइज से बचने में। विंड नॉइज से आपको बचाता है, जो अगर आप टूरिंग करते हैं या हाई स्पीड राइडिंग करते हैं, तो कोई भी हेलमेट रहने तो आपका बीट AGB HJC थोड़ा बहुत विंड नॉइज़ तो आता ही है। एंड मेरा जो MT का हेलमेट है उसमें काफ़ी ज़्यादा विंड नॉइज़ है, जिसके वजह से हमने ये मंगवाया है। इससे एक और सबसे बड़ा फ़ायदा क्या होता है कि आपको हियरिंग लॉस नहीं होगा, मतलब विंड नॉइज़ से जो भी डैमेज होता है आपके कानों को वो नहीं होगा। एंड दूसरा ये कि जब आप इसको पहन के आप राइडिंग करोगे तो फटीग फील नहीं होगा। होता क्या है ना कि जैसे अगर आप कार में ट्रैवल कर रहे हो, लेट्स से या 500 किलोमीटर आपने ड्राइव किया, तो आपको उतना थकान फील नहीं होगा या उतना फटीग फील नहीं होगा, क्योंकि आप एक क्लोज्ड एनवायरनमेंट में हो, एंड आपके कानों तक ज़्यादा लाउड नॉइजेज या हाई पिच नोट्स नहीं पहुँचते। एंड बाइकिंग में क्या होता है कि एयर घुसता है अंदर, एंड एग्जॉस्ट का नोट है, बहुत सारी चीज़ें हैं जिसके वजह से आप कुछ टाइम के बाद थका थका फील करते हो। सो अगर आप लॉन्ग राइड्स करते हो, सो दिस प्रोडक्ट इज़ रियली यूजफुल। एंड सबसे अच्छी बात इसमें ये है कि इस साइड में जो है आपको छोटा सा होल है, तो इफ़ यू आर यूजिंग सेना और एनी ब्लूटूथ डिवाइसेस, तो आप आराम से उसमें जो म्यूज़िक है वो एंजॉय कर सकते हो। एंड इसके रिव्यूज़ में हमने पढ़ा है कि जो भी सेना वाना यूज़ करते हैं उसका बेस काफ़ी बढ़ जाता है, क्योंकि जो विंड नॉइज़ आती है हाई स्पीड में वो ऑलमोस्ट ख़त्म हो जाती है। एंड ये जो है इसमें 2 टाइप के मॉडल्स आते हैं, एक ये रेस वाला है एंड एक आता है टूर वाला। तो टूर वाला जो है वो अराउंड 17 डेसिबल्स आपका नॉइज़ को कम करता है, एंड रेस वाला अराउंड 20 डेसिबल्स। तो हमने सोचा कि रेस वाला ही मंगाते हैं। इसमें अच्छी बात यही है कि ये कम्प्लीटली ब्लॉकआउट नहीं करता है, अनलाइक अदर ईयर प्लग्स। बाकी ईयर प्लग्स में क्या होता है, वो फोम वाले आते हैं 3M वाले, तो उसको आप लगा तो लोगे, नो डाउट वो भी विंड से बचाएगा आपको, बट वो कम्प्लीटली ब्लॉकआउट कर देता है आपके जो भी इन्वायरमेंट के साउंड्स हैं। बट इसमें ऐसा नहीं है, इफ़ यू वेयर दिस यू कैन स्टिल टॉक विथ अदर राइडर्स, और बाकी आपको आसपास के हॉर्न और म्यूजिक वगैरह सुनाई देगा। अभी इसको जो है मेरा एक हेलमेट आने वाला है जो कि आई गेस कल डिलीवर हो जाएगा यहाँ पे, एंड उस हेलमेट में काफ़ी ज़्यादा विंड नॉइज है। उसके बारे में आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे, एंड वो हेलमेट हमने क्यों लिया है, कितने में लिया है, सब डिटेल्स बताएंगे आपको। तो उसके लिए बेसिकली हमने ये मंगाया है, एंड उसी हेलमेट में जो है पहन के आपको इसका रिव्यू देंगे। इवन दो आई नो सिंस इट्स the number 1 earplug for motorcyclist, but still अपना एक यूज़र रिव्यू देना आप लोगों को ज़रूरी है। सो आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में इसका एक यूज़र रिव्यू देंगे। सो या गाइस, एक शॉर्ट वीडियो था, अभी जस्ट ये पैकेज आया था, सोचा आप लोगों को भी इसके बारे में थोड़ा बता दें। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। वीडियो को करते हैं क्लोज,
एंड आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में. चलिए बाय बाय. थैंक यू फॉर वॉचिंग. सब्सक्राइब टू माई चैनल एंड